ये तो जबरदस्ती वाली बात हो गई ना राकेश कुमार। सुनो, मैं एक वीगो होस्ट हूँ, आपकी आईडी बैन हो सकती है, ये बात मानते हो कि नहीं? मैं भी लगा दूँ आपकी डीपी, और बस कर तो ऐसे काम नहीं करेगा। कहाँ ले जाओगे? मैं एंग्री बर्ड हूँ, एंग्री बर्ड को उठाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। थैंक यू जानी डियर। 2 दिन खाना नहीं खिलाया जाना तुमसे। ओके घर वाले मॉडल खेलते हैं तुमसे। हाँ ओके जी, बाय बाय किट्टू, बाय। बाय बाय, टेक केयर किट्टू। टाइगर जी प्लीज आ जाओ कॉल पे। आपका नहीं, कोई नहीं आएंगे कॉल पे, बिजी। ओके ठीक है। हेलो, कॉल मी। ओके, जिसे भी कॉल पे आना ज्वाइन करते रहो और एंग्री बर्ड को फॉलो कर लो। जिन्होंने अभी तक एंग्री बर्ड को फॉलो नहीं किया, हाँ आप लोगों का नेट स्लो है। गब्बर, वेलकम गब्बर। राकेश कुमार, राकेश कुमार जी प्लीज आप मेरी डीपी हटा लेना। अगर आप एंग्री बर्ड को पसंद करते हो तो डीपी हटा लेना प्लीज। हेलो वानी। ओके जॉय, जरूर जॉय आपको भी लेंगे कॉल पे। हेलो आकाश पांडे। हेलो वनी जी, ऐसे नहीं, मैं सिखाती हूँ आपको कैम ऑन कैसे करते हैं। वनी जी प्लीज प्लीज मैं सिखाती हूँ, आप एक बार अपने स्क्रीन पे टच करो, जहाँ पे आपका चेहरा दिख रहा है वहाँ पे टच करो। हेलो मिस्टर, एक बार टच करो, एक बार टच करो वहाँ जहाँ पे आपका चेहरा दिख रहा है। आकाश आप भी करो, क्योंकि आपने प्रॉपर ड्रेस नहीं पहने और सोए हुए लेटे हुए हो आप। एक बार टच करो बीच में।